अस्सलाम वालेकुम वीवर, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? उम्मीद कर रहा हूँ यके वीवर सेट हो सो ठीक ठाक हो सो। तो बिस्मिल्लाह पढ़ते आज मज़ेदार विला करना शुरू। मिस्त्री साहब के नुसरे दीवार दे विच लवेंदे पियूं कड़े ताकि बकरियां वगैरह जरा बच सकूं। जिवें एक भी शौकिया बकरियां होइयां ये हुंदे बस त्रै कड़े असल लवेंदे पियूं क्योंकि बकरी प्रैगनेंट है जिन्हें बालदे सी डू बालदे सी एक हुंदी बदे जने चार डू हुंदे बालन दी इच्छा और असा नाल मिस्त्री साहब को पड़वे में तू डे साडा मिस्त्री लगा पे मजदूर खिलकन बुढ़ा पे बिली एक के चकने में छे वीडियो कहीं पड़े डेली सर सूरज को देखो ओ गरूब थी होना लाए नजरदा पे तक आज जरा एक बैड न्यूज़ है। पहले नंबर तक बकरी माशाल्लाह साडी खाल भूख खादी खड़ी है, भजी खड़ी है, परिंदे वगैरह मेरे दाना वगैरह चुगदे पे ही जोड़े दो खड़े थे अंडे तो नहीं बैठा। बैड न्यूज़ ए भी नहीं, बैड न्यूज़ एक भी शायद ये सारी तितरी है बला बीमार थी खड़ी शुद्धी ए हाली तितरी है कि देख खड़ी है ही जाखी सुझा करने दवाई शवाई पवा के रख लूँ रिठो भग वेंदे पेन शाम का टाइम है हर के अपने घर वेंदो वलिया वेंदे असां दा इलाज कर गिनूं। वेलकम बैक व्यूअर। पूरा घर जो ना रात डाउन थी कि यक्या को बुखार उल्टी खंघ एची सर उठ्यूं भजूं नहीं पहले दवाई गिनायूं ते मेन गल बालें चलते पेपर पे मसला पड़ गया मसले जरा रोटी शोटी उन्होंने बंद की दिखूँ चोर को भेजी खाना पर सामने गया पापे वगैरह जिन्होंने उन्होंने पापे वगैरह खा दवाई शवाई पिला तो उन्होंने वही पेपर दिवाऊँ ये के दुआ करा कि जल्दी है जल्दी मिनट मारे ठीक थी मुझे पूरा सारा घर डाउन है हाँ आज कि सुता पे हम सर छोटे ध्यान उठे वहाँ यके बीमार थे पे मेरा अपना पुत्र एहसान वो भी रतू को डाढ़ा बीमार है उनकी दवाई कि नहीं हूँ मसला वो काफ़ी बेहतर है। तो उम्मीद है तो सारा आज तक चंगा लगे चंगा लगे तो जरूर सारे चैनल को सब्सक्राइब करो। तो इंशाल्लाह नवे भी ला के मिलता हूँ। अल्लाह हाफिज़। वो पापा की हंते अंदा पे भेजुआ।